गूगल ब्लॉकली वर्ड गेम में आज हम लेवल 9 सॉल्व करेंगे। लास्ट वीडियो में हमने लेवल 8 तक सॉल्व किया था। गाइस, आज आप देख रहे होंगे अपनी स्क्रीन पे कि जो बर्ड है इसकी पोजीशन कहाँ है। यहाँ पे वार्म है, इसने पहले यहाँ तक वार्म तक आएगा, उसके बाद फिर से ये वापस उसी पोजीशन में जाएगा और उसके बाद अपने नेस्ट तक जाएगा। इसका टारगेट है। तो आइए सबसे पहले मैं आपको इसको रन करके दिखाता हूँ। मैंने ये ब्लॉक कोडिंग की हुई है, इसकी रन करके दिखाता हूँ। उसके बाद मैं इसके ब्लॉक कोडिंग एक्सपेंड करके आपको वन बाय वन स्टेप वाइज बताऊंगा कि कैसे हमने इसकी पोजीशन सेट करनी है, एंगल कितना रखना है, एक्स और वाई पोजीशन कैसे सेट करनी है। रन करते हैं। सबसे पहले ये आप देख रहे होंगे यहाँ से 180 डिग्री टर्न करेगा फिर से, और फिर अपनी पोजीशन पर आएगा और उसके बाद हमारी मैसेज आ गया, कंग्रेचुलेसन यू हैव सॉल्व लेवल 9। और ये हमारी टेक्स्ट कोडिंग भी जनरेट हो गई। टेक्स्ट कोडिंग आपने नोट कर लेनी। अगर आपने एक टेक्स्ट कोडिंग सीखना चाहते हैं तो इसको अच्छी तरह आपने नोट कर लेना है। इफ़ नो वार्म एंड गेट एक्सिस ग्रेटर देन 20, कितनी डिग्री मूव कर रहा है, 180 डिग्री। हीडिंग का होता है मूव करना और सॉरी टर्न करना 180 डिग्री। एल्स इफ नो वार्म एंड गेट वाई ग्रेटर देन 20, तो टर्न कितना 270 डिग्री पे करेगा। इफ़ कंडीशन फिर से लगाई हमने, गेट वाई 70 एंड गेट एक्स ग्रेट लेस देन 40, कितने डिग्री मूव करेगा 90, एल्स 315 डिग्री और अपने टारगेट पॉइंट तक पहुंच जाएगा। तो ये इसकी अब टेक्स्ट कोडिंग एक्सपेंड कर लेते हैं, सॉरी ब्लॉक कोडिंग। सबसे पहले हमने इफ़ ब्लॉक को एक्सपेंड करना है, इसके साथ हमने और ब्लॉक जोड़ने हैं और इसको नंबर ऑफ ब्लॉक्स हमने इंक्रीज़ कर देना है। यहाँ से सबसे पहला ब्लॉक हमने इसमें सेट किया है, इफ़ डज नॉट हैव वार्म। आप देख रहे होंगे एंड कंडीशन लगाई है और इसके अंदर हमने सबसे पहले लगाया है इफ़ डज नॉट हैव वार्म एंड एक्स इज लेस देन 20। ये इसकी पोजीशन है। अगर 20 से कम है तो ये टर्न करेगा कितना 180 डिग्री में। तो ये हेडिंग लगाई हमने 180 डिग्री। फिर हमने कंडीशन लगाई है एंड ब्लॉक लेके, डज नॉट हैव वार्म, सेम अभी इसके बाद वार्म नहीं है तो वाई कितना जाएगा, ये 20 डिग्री। यहाँ से वाई पोजीशन में जाएगा 20 डिग्री और कितना हेडिंग करेगा 270 डिग्री। उसके बाद इफ़ y इक्वल टू, फिर से एंड ब्लॉक यूज़ किया हमने, इफ़ y इक्वल टू ग्रेटर देन 70 एंड x इक्वल टू ग्रेटर देन 40। ये आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ से एंगल चेंज हो जाते हैं, चेंज कर सकते हैं हम यहाँ से। और ग्रेटर देन और इक्वल लेस देन भी यहाँ से हम चेंज कर सकते हैं। वन बाय वन ब्लॉक ड्रैग करके देखिए, जहाँ पे कंडीशन सेट होती है वहाँ पे आपने ये सेट कर लेनी है। फिर हमने हेडिंग ब्लॉक यूज़ किया है और इन 90 डिग्री पे मूव करेगा। उसके बाद यहाँ तक आने में इसको फिर से 315 डिग्री टर्न करना पड़ेगा। गाइस, आपने देख ली किस तरह हमने लेवल 9 की प्रोग्रामिंग सॉल्व की है। इसी तरह नेक्स्ट वीडियो हम लेवल 10 सॉल्व करेंगे। इसको आप ज़रूर ट्राई करके देखिए। इस गेम के साथ साथ हम ब्लॉक कोडिंग सीखने का भी बहुत अच्छा तरीका है। नेक्स्ट वीडियो में लेवल 10 सॉल्व करेंगे। थैंक यू, हैव ए नाइस डे, टेक केयर।